अगर आपको किसी ने एक चीज खाने के लिए दिया तो इसे खाने की गलती बिल्कुल मत करना, क्योंकि ये है उम्बेट की टट्टी। हाँ सही सुने, ये जानवर ऑस्ट्रेलिया में रहता है और ये स्क्वायर शेप में हकता है। हाँ? आखिर इसकी पोटी स्क्वायर शेप में क्यों होती है? दरअसल उम्बेट की इंटेस्टाइन बहुत खास होती है। इनके दीवारें कुछ जगह नरम और कुछ जगह सख्त होती है, जिससे अंदर दबाव अलग अलग पड़ता है और उसी दबाव से पोटी का शेप क्यूब में बन जाता है। बताने का तरीका थोड़ा कैजुअल था, इसलिए सब्सक्राइब करो। बाय।